तो यहाँ से हम टेप को खोलते हुए यार बॉक्स तो काफ़ी ज़्यादा मजबूत और काफ़ी हैवी लग रहा है। तो इसके अंदर है हमारी आरसी जेसीबी। तो बाहर से आप देख सकते हो यार। तो बॉक्स को खोल के दिखाता हूँ यार कितनी सेफ्टी के साथ पैक की गई है। और देखो यार मतलब कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया पैकिंग है इसकी। और रिमोट कंट्रोलर देखो यार क्या ही मस्त अलग बॉक्स में पैक किया गया है। और मैं आपको रिमोट कंट्रोलर बॉक्स ओपन करके दिखाता हूँ यार। देखो इसके जॉयस्टिक कितने अच्छे लग रहे हैं। रिमोट कंट्रोलर करते हैं ऑन। तो फटाफट मैं दिखाता हूँ अपने आपको जेसीबी। तो यार फटाफट जेसीबी को बॉक्स से निकालते हैं यार। कितनी ज़्यादा हैवी वेट वाली जेसीबी है, फुली मेटल की है। सो यार देखो बॉक्स के अंदर एक जेसीबी निकली है और एक आरसी रिमोट कंट्रोलर निकला है। तो यार फटाफट इसकी मैं आपको सिनेमैटिक व्यूज़ दिखाता हूँ। तो तब तक यार आप वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।